पांडे जी नमस्कार। वो ठीक हो पांडे जी? जी, जो आपने पहले 2 लाख रुपए दिए थे वो तो मैंने बांट दिए गरीबों में जी। अब आप एक काम करना, 5 लाख रुपए और दे दियो। क्यों ना सोचो कि भाई मेरे को पैसे नहीं है, मेरे पे 2.5 लाख रुपए रखे कर जी। ये तो गरीबों को दान करने हैं, तुम्हारी इसमें वो होगी जी। बस रुको, मैं कर रहा बात। 250 ग्राम रुको लाई दे तुम। वो तो तुम्हारे से पैसे नहीं देंगे, बात कर ले 2.5 लाख रुपए की। 250 ग्राम चाबी नहीं कर लो भैया नहीं